हेलो दोस्तों, कोरोना काल में खांसी सबसे बड़ी समस्या है। इसे निजात पाने के लिए मैं आपको नानी का नुस्खा बता रही हूँ। उसके लिए लेंगे हम 1 चम्मच शहद, 4 काली मिर्च। काली मिर्च को दोस्तों हम पीस लेंगे। पीसने के बाद उस बने हुए पाउडर को हम कटोरी में डालेंगे। कटोरी में डालने के बाद उस पाउडर को हम शहद में अच्छी तरह मिलाएंगे। मिलाने के बाद दोस्तों उसे हम 5 सेकंड के लिए रख देंगे और 5 सेकंड के बाद हम उसे खा लेंगे। इसे खाने के बाद दोस्तों आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है और जब भी पानी पिए गुनगुना पानी पिए। 2 दिन में आपकी खांसी फुर